जय जगन्नाथ दर्शक बंधु चलतु जाना आज बड़ बड़ बछा बछा गुरुत्वपूर्ण खबर जो खबर आपण मैंने निहाती जाना जरूरी। ओडिशा रे बड़ खबर भी आरंभ कर देशर विदेशर बड़ बड़ खबर जानीपारे। ता सहित वर्तमान समय माड़ी आसूची भयंकर भाव में कोरोना। तेणु केबठू लॉकडाउन हेब कौन रही न्यू अपडेट जाना। ता सहित चाषी भाई मान पीएम किसान योजना जदि 12तम किस्ती टंका पाई 13तम किस्ती टंका पाइबा चाहते सरकारी जारी कर बड़ नियम। तेज कौन कौन रही नियम कौन करने पड़ो 13तम किस्ती पीएम किसान टंका पाइबा जाना। ता सहित नुआ वर्षर क्यों क्यों नियम लागू कर जाना। ता सहित कोरोना पुणी थे भयंकर रूप में माड़ी आसूँ कौन रही सूचना लॉकडाउन को नहीं कौन रही खबर जाना। जदि ता सहित आपणकर झीर बाहागर सुना किणापी चाहते सुवर्ण सुजोग आपंपाई केवे रही सुना दाम यही भिडियो जानीपारे एवं ओडिशा तथा देश विदेशर मुख्य मुख्य खबर जानीपारे। से भिडियो को शेष पर्यंत देखूँ। ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक कर दिंतु। जदि चैनल को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर पाखर घंटी चिन्ह को दबाई दिंतु। प्रत्येक दिन यहपरी सूचना आने दर्शक बंधु। प्रथम खबर रही बहु प्रतीक्षित अयोध्यार श्रीराम मंदिर को नहीं आसी एक बड़ खबर। मर्यादा पुरुष प्रभु श्रीराम उद्देश्य उत्तर प्रदेश में निर्माण हो एक बृहत मंदिर। तेबे यह मंदिर निर्माण कार्य केबे सरिबो, मंदिर केबे खोलिबो, केबे भक्त माने समानकर प्रिय प्रभु को दर्शन करिवार सुजोग पाइबे, से नहीं लोकक मन में अनेक प्रश्न आसिबा स्वाभाविक। कांग्रेस और सीपीआई राम मंदिर निर्माण कार्य बाधा सृष्टि करुथिले। सेमाने दीर्घदिन धरी न्यायिक क्षेत्र में अनुराग सृष्टि करने को प्रयास करुथिले। परवर्ती समय सुप्रीम कोर्ट को राय आसवा पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंदिर निर्माण कार्य आरंभ करथिले। मोदी को शासन समय से देश संपूर्ण भाव सुरक्षित रही। काश्मीर पुलवामा घटनार 10 दिन पर बहादुर भारतीय जवान मैंने पाकिस्तान भीतर पशि सफलतार सह ऑपरेशन शेष करथिले। एसबू केवल मोदी लिट शरीफ संभव होइछि बोली शाह कहिथिले। परवर्ती खबर उपरे नजर पकाइबा। शीत ऋतु रे नाही शीतर प्रकोप, राज्य रे नाही हाड़ भंगा शीत, राज्य को बहुनी उत्तर पवन, एथिपाई नाही पश्चिमा झड़र प्रभाव। कहुए माघ और पौष बाघ भली शीत हुए, मात्र एवं पाणीपाग परिवेश सबकिछि बदली जाइछि। माघ मासरे शीत प्रकोप कमिवा द्वारा लोके गरम अनुभव करुछंती। राज्य को सामुद्रिक वायु प्रभाव करिथिबारु गत किछि दिन हब भय समतल और पहाड़िया अंचल में राति तापमात्रा स्वाभाविक ठारू वृद्धि पाउथिला। वायुमंडल में एक गुरुबल चाप सक्रिय रही आज बढ़ शीत। एथिपाई ओडिशा रे घन कुहुड़ी रहिबार आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। परवर्ती खबर उपरे नजर पकाइबा। खत पाई विभिन्न उपाय आरंभ करा जाउछि। वर्तमान समय रे घर बाहुरुथिबा अलिया को लोक माने न फोपाड़ी एदरे खत प्रस्तुत करुछंती। खत प्रस्तुत करने पाए साधारणतः लोक अदा अलिया को व्यवहार करिथांती। परिबा चपा पाउंस एवं गोबर प्रस्तुत होइबा खत भल फसल अमल करिबारे व्यवहार होइथाय। किंतु आपण माने मनुष्य को सबरु खत प्रस्तुत होगा कथा शुणी नथिबे। मनुष्यंकर सबरु मध्ये खत प्रस्तुत होउछि। तेबे आसंतु जानिबा केउं देश एभली प्रक्रिया आरंभ करिछि। यूक्रेन देश सबरु खत प्रस्तुत करुछि। परवर्ती खबर पर नजर पकाइबा। सुंदरगढ़ में 417 कोटी 77 लाख टंका व्यय अटकल निर्मित सरकारी मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल उद्घाटन करिसेंती मुख्यमंत्री। एतिसह मेडिकल कॉलेज नाम लेखा जाइतिबा छात्र छात्री आलोचना करिसेंती नवीन। यह हॉस्पिटल पश्चिम ओडिशार लोकों को उत्तम स्वास्थ्य सेवा जगेबा सह मेडिकल शिक्षार विकास में सहायक हेबो। 100 सीट्रे मेडिकल पाठ्यक्रम पर अनुमति पाइছে यह मेडिकल कॉलेज। परवर्ती खबर पर नजर पकाइबा। 2023 समग्र विश्व में 4टी महाजागतिक घटना घटिब। सेगुड़िक मध्य रही पूर्ण सूर्यपराग, गोटे आंशिक सूर्यपराग और 2टी चंद्रग्रहण। तेज एगुड़िक मध्य मात्र 2टी भारत में दृश्यमान हो। उज्जयिनीर सरकार जीवावी ऑब्जर्वेटरी सुपरिटेडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रकाश गुप्ता कहते जे चलित वर्ष एप्रिल 20 संपूर्ण सूर्यग्रहण हो। से कहते भारत में यह दृश्यमान हेब नहीं। परवर्ती खबर पर नजर पकाइबा। जनवरी 1 तथा अन्य जाई एक सप्ताह मध्य चाइना रे कोविड-19 2218-19 नूतन मामला पंजीकृत होइछि। विश्व स्वास्थ्य संगठन यार साप्ताहिक रिपोर्ट रे सूचना देछि। यह संस्था कहिछि जे वर्तमान देशर भाइरस रोग वृद्धि पाइबारे लागिछि। मंगलवार दिन कोविड-19 सहित जड़ित 5टी नूतन मृत्यु रिपोर्टर चीन सरकार मृत्यु संख्या 5285 को पहुंची। गत वर्ष डिसेम्बर कही चीन नूतन हस्पिटाल भर्ती होता कोविड-19 रोगी विषय में कौन तथ्य ग्रहण कराए किंतु स्वास्थ्य विशेषज्ञ को प्रश्न करने चीन यार भयावहता विषय में तथ्य लुचाई पार आशंका रही।
जदिओ विश्व स्वास्थ्य संगठन कही चीन प्रशासन गणिबारे असुविधा हेतु तथ्य परिवर्तन कर चाइना कोविड वृद्धि मामला को नहीं होउछि चिंतित। परवर्ती खबर पाकिस्तान रे महंगा दर साधारण लोकों समस्या बढ़ाई देछि जहाँ किणिब सबुर दाम आकाश छुआ। गछ किछि दिन हब गहम अटा और चिकेन दाम रे बेलगाम दर वृद्धि घटी। सेपटे सुनार दाम ऑल टाइम उच्च स्तर को छुई। एक तोला बा 10 ग्राम गोल्डर दाम क्रमशः 1,88,600 टंका और 1,61,694 टंकार शीर्ष स्तर में पहुंची जाइए। केवल बुधवार सुना दाम रे 900 टंका पर्यंत वृद्धि घटी। परवर्ती खबर रही केंद्र जोगाजोग रेल इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव और मान्यवर केंद्र शिक्षा एवं दक्षता विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को आज अतुल्य भारतर आत्मा भाव परिचित ओडिशा रे जियो ट्रू 5G सेवार शुभारंभ कर अवसर में जियो ट्रू 5G प्रतिश्रुतिपूर्ण व्यवहार अनुभूति हासिल कर डाटार अनुभूति हासिल करने लगी भुवनेश्वर और कटकर जियो ग्राहक मान आमंत्रण कर जियो ट्रू 5G 3 सूत्री लाभ रही जहाँ भारत को एकमात्र ट्रू 5G नेटवर्क परिणत कर उन्नति 5G नेटवर्क सह 4G नेटवर्क उपर शून्य निर्भरशील सह स्टैंड एलोन 5G नेटवर्क 400 मेगाहर्ट्ज 3500 मेगाहर्ट्ज और 62 गीगाहर्ट्ज बैंड रे 5G स्पेक्ट्रम सह व्यवहृत श्रेष्ठ मिश्रण कैरियर एग्रेशन भली उन्नत प्रजुक्ति को व्यवहार कर निरविच्छिन्न भाव 5G फ्रिक्वेन्सी को एक दृढ़ डाटा हाईवे रे परिणत करुछि। परवर्ती खबर आर्थिक व्यापार संक्रांत कैबिनेट समिति एक केंद्रीय क्षेत्र योजना भाव प्रसारण भित्तिभूमि एक नेटवर्क विकास इंफ्रास्ट्रक्चर एक नेटवर्क डेवलपमेंट BIND को अनुमोदन करिछि। ए संक्रांत सूचना और प्रसारण मंत्रालय पक्षर दि जाइतिबा प्रस्ताव को मंजूर करा जाइछि। योजना माध्यम प्रसार भारती अर्थात ऑल इंडिया रेडियो एवं दूरदर्शन पर भित्तिभूमि विकास करा। परवर्ती खबर विगत 2 दिन धरी सुना रेट लगातार वृद्धि पाई बेले आज वृद्धि सारा धारा रही। ओडिशा राजधानी भुवनेश्वर 22 कैरेट सुना 10 ग्राम प्रति 51,100 टंका रही। 24 कैरेट सुना दर 55 टंका 7,050 टंका रही। देशर प्रमुख सहर मानकर भी सुना दर में किछिटा परिवर्तन आसी। आज भारतीय बजार में 22 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 51,430 टंका रही। 24 कैरेट सुना मूल्य 10 ग्राम प्रति 56,140 टंका रही। मुंबई में 22 कैरेट और 24 कैरेट मूल्य यथाक्रमे 51,100 और 55,750 टंका रेकर्ड होता बेले नूआदिल्ली यथाक्रमे 51,250 टंका और 55,900 टंका रही। दर्शक बंधु सुवर्ण सुजोग रही पुराणा 1 टंकिया बदल में आपण पाइपर 7 लाख टंका। जानते एपाई कौन करने मनीष पैसा द्वारा ही चले और पैसा पाई दिन राति बहुत परिश्रम अनेक देवी देवता को पूजा करता तेज किंतु जदि किए कह कि 1 टंका देले आपन को 7 लाख टंका मिल तेज आपन को भी किपरि लागिबो। तेबे वर्तमान पुराणा मुद्रा संग्रह करुवा लोक खुशीर खबर से माने एबे घरे बसी पुराणा मुद्रा को लक्षाधिक टंकार बिक्री करने सह खूब भल रोजगार करें कारण 1 टंका बदल में आपन को मिल पार 7 लाख टंका। प्राय 26 वर्ष पूर्वे भारत सरकार पक्षर 1 टंकिया नोटर प्रचलन को बंद कर दि जाइथिला। पर 2015 मसीहा जनवरी 1 रे 1 टंकार पुनः संस्करण अणाजिबा सह या पुणी थरे एक नुआ रूपरेख दि जाइथिला। बजार लेनदेन में व्यवहृत करागला। 1935 मसीह चली ब्रिटिश राज समय ए नोटी को बजार उपलब्ध करा जाइथिला। या पर ही सेमाने वेबसाइट रे ऑनलाइन माध्यम पुराणा नोट को बिक्री करें या सह नोट अधिक मूल्य निर्धारण करें। फल पुराणा मुद्रा किणवा को आग्रही थिबा व्यक्ति माने आकु किणापी आपन को सीधा सड़क जोगाजोग करें। तेज खबरटी उपर निजर मतामत निश्चित कमेंट माध्यम जनातु। मार्च 10 रु 17 पर्यंत मैट्रिक परीक्षा हेब एने 3027 केन्द्र एवं परीक्षा और 5 लाख रु अधिक छात्र छात्री देवे परीक्षा। खूब शीघ्र फॉर्म फिलअप विज्ञप्ति बाहर। धंदामूलक शिक्षार प्रैक्टिकल फेब्रुआरी 15 रु 22 तारीख पर्यंत हेब। रेगुलार एवं एक्स रेगुलार पिला प्रश्न पत्र सामान रहा। समेटिव 1 भली समेटिव 2 परीक्षा हेब। जो माने समेटिव 1 परीक्षा देथिबे किंबा फॉर्म पूरण करिथिबे समान समेटिव 2 परीक्षा दे पारिबे। मध्यमा और राज्य मुक्त विद्यालय परीक्षा भी 10 रु 17 पर्यंत चलिबो।
सेहीपरि नवम श्रेणी समेटिव 2 परीक्षा फेब्रुआरी 20 रु 25 तारिख पर्यंत हेबो। धंदामूलक शिक्षार प्रैक्टिकल परीक्षा फेब्रुआरी 9 रु हेबो। परीक्षा मूल्यांकन फेब्रुआरी 22 रु 28 तारिख पर्यंत हेबो। नवम श्रेणी परीक्षा फल मार्च शेष सप्ताह प्रकाश पाइब बोली सूचना मिली। पड़ोशी चीन रे महामारी कराल रूप धारण कर सारी बेले देश में केतेबेले भी स्थिति बिगिड़ी जीवार आशंका देखा देइछि। सेबे छात्र छात्री माने परीक्षा निमंते जोरसोर प्रस्तुति चलाइछन्ति। हेले कोरोना जगु सरकार किछि कड़ाकड़ी नियम लागू कले याकन द्वारा सेमानक मनोबल भांगी जाई पारे। यार प्रभाव सेमानक रिजल्ट उपर पड़िबार आशंका थिबार जणा पड़िछि। तेबे वर्तमान सुधा स्थिति स्थिर होबा होइतिबारु याकु नै कोनोसी निष्पत्ति निया जाय नै परे जदि कोविड बढ़े किंबा उग्र रूप धारण करे तेज परीक्षा को नहीं कड़ाकड़ी नियम पालन कर विशेष सूत्र जना पड़ी। जदि कोरोना भयंकर हुए परीक्षा बातिल हो पारे तेज बर्तमान सुधा स्थिति स्थिर रही कौन निष्पत्ति नि जाए ना। तेणु प्रत्येक छात्र छात्री पाठ पढ़ार अवहेला करंतु नहीं।